क्या जॉइंट्स पॉपिंग या नक्कल क्रैकिंग करना सेफ है? हमारे जॉइंट्स के दरमियान साइनोवियल फ्लूइड नामी एक सब्सटेंस होता है जो कि हमारे जॉइंट्स को लुब्रिकेट करने का काम करता है। जब हम मुख्तलिफ काम करते हुए अपने जॉइंट्स को स्ट्रेच करते हैं तो साइनोवियल फ्लूइड के अंदर एयर बबल्स बन जाते हैं और फिर जब हम अपने जॉइंट्स को बेंड करते हैं तो फ्लूइड में से एयर बबल्स खत्म हो जाते हैं, जिसकी वजह से पॉपिंग साउंड क्रिएट होता है। अब बात करते हैं कि नकल्स क्रैक करना सेफ है या नहीं। डॉक्टर डोनाल्ड लंगर ये वो शख्स हैं जिन्होंने खुद पर एक्सपेरिमेंट करते हुए 60 सालों तक अपने सिर्फ एक हाथ के नकल्स क्रैक किए, लेकिन एट द एंड दोनों हाथों में कोई डिफरेंस नहीं था।